was like in 29 years it was in commission. लेंगे और सामने है एयरक्राफ्ट। सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस कैसे हो सभी लोग, उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो गाइस आज के व्लॉग में मैं आपको ले चलता हूँ एयरक्राफ्ट म्यूजियम। मैंने बहुत सुना है उसके बारे में और बहुत सारे लोगों ने बोला भी कि वहाँ पे जाओ वहाँ का वीडियो उठाने के लिए। मैंने सुना वो एयरक्राफ्ट के अंदर ही कुछ म्यूजियम ऐसा बना हुआ है, लेकिन कंफर्म नहीं है। मुझे आज पहली बार ही वहाँ पे जाना है, तो बहुत ज़्यादा मजा आने वाला आज के व्लॉग में। वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी ऑल कीजिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन से पहले आप तक पहुँचे। तो गाइस फाइनली निकल चुका मैं एयरक्राफ्ट म्यूजियम के लिए। अकेले जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ में ना थोड़ा बहुत बिजी था। चले फिर जाते हैं अकेले। यहाँ सुबह से मैं बहुत ज़्यादा बिजी था, अभी मैं शाम के टाइम भी वहाँ पे जा रहा हूँ और मैंने सुना शाम के टाइम भी वहाँ पे कुछ मस्त लगता है, इसलिए मैं थोड़ा लेट ही गया। तो गाइज़ मैं पहुँचा था आधे रास्ते पे, बस वाले ने बोला यहाँ पे उतर के आपको ऑटो लेना पड़ेगा, तो यहाँ से मेरे को ऑटो लेना पड़ेगा शेयरिंग में। ठीक है, चलो जी। अकेले यही होता है ना भाई, पता नहीं होता किसमें क्या चलना है। गाइस फाइनली पहुंचा मैं एयरक्राफ्ट म्यूजियम। ये देखे यहाँ से एयरक्राफ्ट म्यूजियम। भाई मेरे को ना ऑटो वाले ने आगे छोड़ दिया, अब यहाँ से थोड़ा सा पैदल आना पड़ा। यहाँ पे देखो दावत भी कर सकते हो आप, ठीक है। टी रोल, डोसा, पाव भाजी। एयरक्राफ्ट म्यूजियम कहाँ है भाई? मेरे को पाव भाजी नहीं खानी, मेरे को एयरक्राफ्ट म्यूजियम जाना है। ये रहा जी सामने एयरक्राफ्ट म्यूजियम भाई साहब। गाइस ये देखिए ये रहा यहाँ पे एयरक्राफ्ट म्यूजियम। देखते हैं वहाँ पे टिकट ये सभी होती है। चलिए जी अंदर जाके देखते हैं, ठीक है। ये ना न्यू टाउन है कोलकाता में, जो आपको पता है ये सिलिकॉन सिटी ऑफ बंगाल, वहीं पे एयरक्राफ्ट म्यूजियम। गूगल करके देख सकते हो बाकी एड्रेस, तो मैं तो खुद भाई यहाँ पे मैप पे ही आया। तो गाइस ये देखिए यहाँ पे 30 रुपीज़ पर पर्सन यहाँ पे टिकट है, ठीक है, यहाँ पे जाने की। भाई यहाँ पे तो बहुत ही बड़ी पार्क है, यहाँ से भी पहाड़ी है और हर तरफ से बिल्डिंग है और सामने है एयरक्राफ्ट। तो ये देखे सामने भाई साहब। अब वहाँ पे बस फोटोग्राफी अलाउ होनी चाहिए, बाकी टेंशन नहीं है। तो गाइस जो कोलकाता का एयरक्राफ्ट म्यूजियम है ना, ये सेकंड एयरक्राफ्ट म्यूजियम है इंडिया का, पूरे इंडिया का, जो कि न्यू टाउन एरिया। भाई गूगल करके बता रहा हूँ, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसके बारे में, ठीक है। तो एक दिन में आप घूम सकते हो, मेरे को लगता है एक दिन भी कहाँ भाई, 1 घंटे में आप घूम सकते हो, एक 1.5 घंटा। देखता हूँ वहीं पे जाके। बाकी इसको इनोग्रेट किया गया है ममता दीदी ने, ठीक है, ममता बनर्जी ने 2022 में। और ये जो है ना इसका नाम है टुपालू, ठीक है, डिकॉम्बिनेशन टुपालू TU-140M सी प्लेन है ये, ठीक है, जो कि लाया गया है तमिलनाडु से। यहाँ पे डिस्प्ले किया गया है इसको, ये देखो टुपालू 140M। भाई गूगल क्यों करना था, यहाँ पे लिखा भी था भाई साहब। ये देखो ये लाया गया है तमिलनाडु दे नाल, ओके, वहाँ से लाया गया और यहाँ पे डिस्प्ले किया गया है। भाई ये कहाँ से एंट्री है, हमको कहाँ से जाना है। ये देखो कितना बड़ा प्लेन है भाई। ये मैंने पहली बार ही देखा है भाई एयरक्राफ्ट। हाँ सही है ना, यहाँ पे पार्क भी बनी हुई है, आप हर तरफ से बैठ सकते हो। ये देखो एंजॉय कर सकते हो, बाहर दावत भी कर सकते हो, जिसमें मैंने आपको दिखाया पार्क जैसी बनी हुई है। चलिए फिर देखते हैं वहाँ पे क्या क्या हो। भाई सब यहाँ पे ना पायलट भी है भाई, लेकिन एक नकली है इसमें, ठीक है, असली नहीं है। ये देखो ये क्या है भाई, मेरे को समझ नहीं आ रहा, इतनी नज़दीक से मैं आज पहली बार देख रहा हूँ भाई। टायर देखो, टायर, एयरक्राफ्ट को हाथ लगा रहा हूँ टायर्स को, सही है ना। चलो जी अभी जाते हैं, अभी एयरक्राफ्ट के अंदर देखते हैं वहाँ पे कैसा क्या सीन होगा, साथ में आपसे भी शेयर करते हैं सब कुछ। ये देखो टुपालू 140M, यहाँ पे लिखा है 29 ईयर्स 1988 to 2017, ठीक है। ये लाया गया है तमिलनाडु से, ठीक है। ममता बनर्जी ने यहाँ पे 2022 में इनोग्रेट किया गया है इसको। चलिए आप जाते हैं अंदर। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है भाई, नेवी इन 317। ओ भाई साहब इतना बड़ा, पहली बार ही देख रहा हूँ भाई, अलग ही एक्सपीरियंस। मेरे को अभी व्लॉग में बोलना भी नहीं आ रहा। वहाँ पे छोटा सा प्लेन है बच्चों का वहाँ पे झूले गा सकते हैं बच्चे, झूला झूल सकते हैं। यहाँ पे ना बच्चे ये सब भी आ सकते हैं, एक्टिविटी ये सब कर सकते हैं। देखो यहाँ पे झूले लगे हुए, वहाँ पे भी झूले लगे हुए, धर्मा डोला, नागा डोला बंगाली में जो बोलते हैं। चले आप जाते हैं हम सीधा म्यूज़ियम की ओर। मैं इसलिए नाइट के टाइम यहाँ पे आया, मैंने सुना था यहाँ पे बहुत ही मस्त है। और ये देखो लाइटिंग यहाँ से स्टार्ट होगी, कितना मस्त लग रहा है हर तरफ से भाई। अब मज़ा आ रहा है यहाँ पे। चलिए जी अब जाते हैं अंदर, देखते हैं वहाँ पे कैसा सीन होगा। तो भाई सीन कुछ ऐसा हुआ ना, वहाँ पे ना फोटोग्राफी अलाउ नहीं है, मतलब एयरक्राफ्ट के अंदर फोटोग्राफी अलाउ नहीं है। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है नो एंट्री नो फोटो, नो फोटो नो वीडियो, ठीक है। यहाँ पे फ़ोटो लिखा हुआ था, मैं बोला भाई फ़ोटोग्राफी अलाउ नहीं है, वीडियो उठा सकते हैं, बोला भाई कुछ नहीं।
ठीक है, तो ऐसे जाना पड़ेगा, यहाँ से आप खाली देख सकते हो चोरी चोरी। तो गाइस फाइनली निकल चुका मैं एयरक्राफ्ट से, ठीक है। वहाँ पे ना अच्छे से वो गाइड करते हैं कि इस एयरप्लेन में क्या क्या, एयरप्लेन नहीं एयरक्राफ्ट कुछ भी बोलो यार, तो यहाँ पे क्या क्या फैसिलिटी ये सब है, क्या कहाँ कहाँ पे मिसाइल्स है, बॉम्ब्स है, क्या क्या करना पड़ता है, कौन कौन रहता है, क्या नहीं रहता है। तो मैंने सुना 29 ईयर से इसमें कोई इफ़ेक्ट ये सब नहीं आया था, ठीक है। तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो वहाँ पे नहीं ले पाया क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पे भीड़ थी, वीडियो भी नहीं उठा पाया। अब कितना ही मैं याद रखूँ, है ना, 2-4 बार आना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपको फुल डिटेल दे सकता हूँ। ऐसे तो मेरे को याद नहीं रहा क्योंकि वहाँ भाई साहब ने इतनी सारी डिटेल दी ना, भाई सर के ऊपर हो गया सब कुछ तो बाकी यही देखो जो भी है यही है, ठीक है। वहाँ मतलब इस एयरक्राफ्ट के बारे में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी अगर आप यहाँ पे आओगे, ठीक है। लेकिन वीडियोग्राफी अलाउ नहीं है, वही हो गया थोड़ा बहुत, उसको प्रॉब्लम हो गई उसमें थोड़ा सा, क्या ही करें। मैं सोचा था आपको थोड़ी बहुत वो डिटेल देंगे, अच्छे से वीडियो में दिखाएंगे, लेकिन नहीं हो पाया भाई, नहीं हो पाया, क्या ही करूँ मैं। बाकी ये देखिए ये रहा अपना जी एयरक्राफ्ट जी, ठीक है। ये देखो सही है ना, मस्त है ब्रो, पब्लिक व्लॉगिंग कितना मस्त लग रहा है ना लाइट की वजह से। तो पॉइंट जहाँ से आपका फ्यूल रिफ्यूल होता है, तो अगर मिड एयर में आपका फ्यूल खत्म हो जाता है, देयर इज वन मोर एयरक्राफ्ट वो जाता है और वो जगह से उस नोजल से पूरा फ्यूल डालता है जी, जो आगे से नोजल है। हाँ जी। और यहाँ पे वो गनर बैठते हैं, गनर सिर्फ इधर ही बैठते हैं जिनका पूरा 180 डिग्री, ये जो सामने कॉकपिट दिख रहा है वहीं पे सिर्फ गनर बैठते हैं। ओके। वहाँ से वो गन 180 डिग्री गन कर सकते हैं। ये जो प्रोपेलर्स है ना, देयर आर 2 सेट ऑफ प्रोपेलर्स, एक लेफ्ट घूमता है एक राइट घूमता है, तो जिसके कारण इसका स्पीड 800-900 किलोमीटर पर आवर हो सकता है, विच इज़ वेरी हाई। एंड इस प्रोपेलर का खासियत ये भी है कि ये अगर -30-40 डिग्रीज में भी जाए, इसमें स्नो आइस कुछ नहीं लगेगा, इसका मेटल उस तरीके से बना हुआ है। एंड वो जो लास्ट में वाइट कलर का ऊपर पीछे दिख रहा है, दैट इज़ अ वेरी हाई मैग्नेटिक MAD बोला जाता है, मैग्नेटिक डिवाइस। तो अगर आप कोई भी रेडार या कोई भी जगह से जाते हो, वहाँ के मैग्नेटिक फोर्सेस को वो टकरा सकता है। अच्छा। सो एंड दिस वाज लाइक इन 29 इयर्स इट वाज इन कमीशन। एंड इंडिया का फर्स्ट रशिया से लाया हुआ, इट वाज अ मिसाइल बॉम्बर, सबमरीन मिसाइल बॉम्बर जी। एंड इसके जो टायर्स है दे आर ऑल्सो लाइक वेरी कॉस्टली और इंडिया में नहीं बनता है, एंड लाइक करोड़ों में आता है। अच्छा। 3 या 4 टेक ऑफ इज मैक्सिमम दैट वो कर सकता है, उससे ज़्यादा वो कर नहीं सकता। एंड इंडिया में अगेन 2 जगह पे है, एक है वाइजैक में जो फर्स्ट एयरक्राफ्ट था और सेकंड है यहाँ पे। एंड अगेन थैंक्स टू चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी जो ये आया है यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे इनॉग्रेट किया है 2022 8 जून में। ओके, इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस। अभी यहाँ पे और भी बन रहा है, यहाँ पे इनका एक म्यूजियम बन रहा है और पीछे जो इंजन के पार्ट्स है ना, वो सारे पार्ट्स यहीं पे म्यूजियम में रखा जाएगा। एंड धीरे धीरे इट्स कमिंग इनटू पिक्चर, सो अ लॉट ऑफ पीपल आर गोइंग टू कम। तो आपके पास हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी, मैं इनसे ही पूछा, वहाँ पे भी हमको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी इन्होंने, तो थैंक यू सो मच इतनी इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो भाई लोग मेरा ना दिल हल्का हो गया भाई, पता है क्यों? मैं यहाँ पे आया, आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाया अंदर का कुछ भी, तो ये यहाँ पे एक मैडम थी, इसको ना बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थी इसके बारे में, तो मैं इनसे ही पूछा, इनको लगा ये कुछ पूछना चाहता है, उधर से बोला आप कुछ पूछना चाहते हो, तो बोला आप इसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दे दो, क्योंकि एक बारी में तो यहाँ पे नहीं आ सकते। ये जो थी ना, ये यहाँ पे 5-6 बार आई हुई है, कोलकाता में रहती है, तो इसको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी इसके बारे में। तो यही था, अगर किसी को इन्फॉर्मेशन चाहिए वो वीडियो ना रिवाइंड करके देखना, ठीक है। चलिए अभी फ़िलहाल हम जाते हैं वापस। ये देखो यहाँ पे दावत खा सकते हो, यहाँ पे कुछ भी खा सकते हो, और यहाँ पे देखो फाउंटेन पर कोलकाता में मैं आया ऐसे में पानी हो गई, ये देखो सही है ना। यहाँ पे भाई एंजॉय कर सकते हो, ये देखो कैसा व्यू हो रखा है यहाँ पे, बहुत ही मस्त, बहुत ही ज़बरदस्त। तो यहाँ पे आप आ सकते हो, 11:30 बजे ये ओपन होता है म्यूज़ियम, ताकि शाम के 7:30 बजे तक, ठीक है। बाकी टिकट प्राइसिंग ये सब तो आपको मैंने बताया ही, यहाँ पे फ़ोन पे भी होगा, कुछ भी होगा, इसको आना है, एंजॉय करिए। देखिए न्यू टाउन द रोड, न्यू टाउन में किसी को भी पूछ लो भाई, यहाँ पे एयरक्राफ्ट म्यूज़ियम है। और यहाँ पे ना एक पास में एक पुलिस स्टेशन आता है, किसी से भी पूछ लो भाई, न्यू टाउन पुलिस स्टेशन, वहीं पे एयरक्राफ्ट म्यूज़ियम, यहाँ पे दावत रेस्टोरेंट, बहुत सारी लोकेशन है आसपास में। अगर और कुछ दिखाता वो भी दिखाता हूँ आप मित्रों। मैं आ चुका हूँ भी दावत रेस्टोरेंट पे, दावत करने नहीं, यहाँ पे चाय पीने के लिए आया हूँ मैं, ठीक है। चाय बोले तो चाय मक्खन मार के। चलिए जी दावत दी टी आ गई भाई, मक्खन मार के करते ट्राई। हाँ अच्छी है। तो गाइस एयरक्राफ्ट म्यूज़ियम से तो निकला मैं, अब मैं आ चुका, ये देखिए यहाँ पे कुछ
था, रिलायंस स्मार्ट मार्ट ये सब था कुछ, ठीक है। तो रास्ते में मेरे को नज़र पड़ी, मैं सोचा यहाँ पे भी जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाया आपको। अब यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे देखते और क्या है। ओके, यहाँ पे पिज़्ज़ा हट है, KFC है, सबवे है, रिलायंस स्मार्ट है, पांडा मोमो है। चलिए जी जाते हैं, हमको कुछ खाना तो नहीं है, हम बस देखने जाते हैं। ओके, ओ भाई यहाँ पे कितना सजाया गया है, देखो लाइटनिंग ये सब है हर तरफ से ब्रो। तब से ये मैंने क्यों नहीं देखा, मुझे लगा यहाँ पे खाली फूड ये सब मिलता है। चलिए ये देखिए कैफ़े कॉफ़ी डे ये सब है। हाँ पर बहुत ही अच्छा, खूब वालों। ये यहाँ से फ़िश मार्केट है, यहाँ फ़िश मार्केट, इस जगह का नाम है पगलाट।